का ये मैजिकल फेस वॉश कौन कौन यूज़ करता है? ड्राई स्किन वालों में आपसे मुखातिब हूँ। अगर आप ये कंप्लेन करते हैं कि ड्राई स्किन है तो क्या यूज़ करा जाए, तो पहले आपने अकॉर्डिंग टू स्किन टाइप फेस वॉश यूज़ करना है। SCS विटामिन सी फेस वॉश इज़ बेस्ट फॉर द नॉर्मल टू ड्राई स्किन टाइप। सो फिजूल में इधर उधर पैसे लगाने से बेहतर है आप SCS का अफोर्डेबल रेंज में विटामिन सी फेस वॉश यूज़ करें। अगर आप घर बैठे हलाल तरीके से अर्निंग करना चाहते हैं विदाउट एनी इन्वेस्टमेंट, सो यू कैन इनबॉक्स